तो पाना क्या चाहते हो? सक्सेसफुल होना चाहता हूँ। सक्सेसफुल होना चाहता हूँ। सक्सेसफुल? ये सक्सेसफुल क्या है? सफलता पाना चाहता हूँ। हैं? आपका भी बच्चा ऐसी इंग्लिश बोलता है तो आइए कुछ सीक्वेंस डिकोड करते हैं मेरे साथ। ओ आई ऑय की आवाज में और ओ वाई ऑय की आवाज में क्या डिफरेंस है, तो कुछ शब्द देखते हैं। ओ आई शब्दों की शुरुआत में या बीच में आता है, जैसे कि बॉयल बॉयल, कॉइन कॉइन, ऑयल ऑयल। ओ वाई की आवाज ये शब्दों के आखिर में आती है, जैसे कि ब ऑय बॉय, ट ऑय टॉय, ज ऑय जॉय।